डियर पेरेंट्स, आज मैं आपके साथ आपके बच्चों के लिए एक होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ जो बिल्कुल हम देसी तरीके से बनाएंगे। ये बिल्कुल देसी नुस्खा है जिसे हम बिल्कुल ही कम टाइम में बना सकते हैं। पहले आप सरसों का तेल हल्का गुनगुना करेंगे, फिर इसमें हम अजवाइन और लहसुन की कलियाँ सरसों के तेल में डाल देंगे। तेल धीरे धीरे गर्म होने लगा है, इसे अच्छे से गर्म करेंगे। इसे अच्छे से गर्म करेंगे जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। इस रेमेडी को कैसे यूज़ करना है ये आपको मैं आगे की वीडियो में बताऊंगी। फिर हम इसे अच्छे से छलनी से छान लेंगे। इस अनोखी होम रेमेडी से आपके बच्चों को ठंड से प्रोटेक्ट कर सकते हैं, उनके इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा तेल लेकर बच्चे के तलवे में मालिश करते रहना, इससे